गुड मॉर्निंग जी सबको। अभी हम हैं जम्मू कश्मीर के रियासी डिस्ट्रिक्ट में और ये ज़्यादा पानी की वजह से जो ब्रिज हमारा बह गया था उसको दोबारा से बनाया जा रहा है। ये एक्सावेटर जो कल पानी में पूरी तरीके से डूब गई थी, आज पानी का फ्लो थोड़ा कम होने की वजह से काम को तेज़ी से करने की कोशिश करेंगे। शो टाइम मून है, देखिए हमारी टीम कैसे कार्य कर रही है।